एक जंगल में एक खरगोश रहता था। एक दिन उसने देखा कि पेड़ पर मीठे मीठे आम लटके हैं। खरगोश ने सोचा, अगर मैं कूद कर आम तोड़ लूं तो मजा आ जाए। वो बार बार कूदा, पर आम तक नहीं पहुंच पाया। इतने में एक कौवा आया और बोला, अरे भाई, तुम छलांग लगाते रहोगे तो कभी नहीं मिलेगा। क्यों ना हम मिलकर कोशिश करें। कौवे ने पेड़ से आम तोड़कर नीचे गिरा दिए और खरगोश ने उन्हें इकट्ठा कर लिया। दोनों ने मिलकर आम खाए और खुशी से गाना गाने लगे। मिलजुल कर जो काम करें तो सब कुछ आसान हो जाए।